सबसे तेज जेट के साथ नंबर 3 पे है मिग 31 फॉक्सहाउंड। ये रशियन दानव मैक 2.8 की स्पीड से उड़ता है, मतलब आवाज की स्पीड से लगभग 3 गुना तेज। नंबर 2 पे है F-15 ईगल। ये अमेरिकन पावर हाउस मैक 2.5 तक पहुंच सकता है। 70 के दशक से ही ये सबसे टॉप रहा है। और अब स्पीड का बादशाह SR-71 ब्लैकबर्ड। ये लेजेंडरी जेट मैक 3.3 से भी तेज उड़ता है, मतलब 3500 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।